अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। तो भाई मैंने ये ऑर्डर किया था ओला पी के। ये कीबोर्ड है ओला का, जो कि है F2028, मतलब F2028 मॉडल। तो अभी मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने लगा हूँ। अनबॉक्सिंग के बाद आपको दिखाते हैं कि हमें किस तरह से रिसीव हुआ है। जीपीओ के ज़रिए मैंने इसको ऑर्डर किया था और देखते हैं कि उन्होंने कितनी सेफ्टी के साथ ये पार्सल मुझ तक जो पहुँचाया है। इसकी फ़र्स्ट लुक देख सकते हैं। इसका ये जो मटेरियल है ये टोटल मेटल का है, प्लास्टिक नहीं है, मेटल बिल्ड है। और इसके पीछे इसका ये जो मॉडल नंबर है वो भी लिखा हुआ है F2028। ओला पीके की तरफ से ये मैंने मंगवाया और भाई बिल्कुल सॉलिड है। बहुत ही अच्छी फ़ील है इसकी। कीज़ बहुत ज़्यादा नरम है इसकी, बहुत ही ज़्यादा अच्छी फ़ील आती है। से हम इसके जो है वो कलर्स को चेंज कर सकते हैं। इसकी टोटल आरजीबी को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस बटन को प्रेस करेंगे, जब हम इसको प्रेस करते हैं तो ये ब्लू कलर की लाइट्स ब्लिंक होती हैं, जिससे ये हमारा जो वॉल्यूम रॉकर है ये कन्वर्ट हो जाता है इसकी इंटेंसिटी पे। ये देखें, अगर इसको माइनस कर रहे हैं तो ये कम हो जाएगा, अगर हम इसको ज़्यादा करते हैं तो कलर ज़्यादा हो जाएंगे। ये देखें। अब अगर हमने चेंज करना है तो हम दोबारा इसी को प्रेस करेंगे। ये देखें, इसी ट्रिगर से जो है इसके कलर्स चेंज होंगे। फिर से चेंज करते हैं, फिर से प्रेस करते हैं तो देख सकते हैं आप, बहुत ही कमाल की लुक आ रही है इसकी। बहुत ही ज़बरदस्त कीबोर्ड लग रहा है ये देखें, इसमें बहुत ज़्यादा कलर्स हैं। आप इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं लाइटिंग को। और उसके बाद इसके कुछ फंक्शंस हैं। ये देखें, ये ऑटो पे चला गया, अपने आप ही ये अपने जो है वो कलर्स को चेंज कर रहा है। सिंगल लाइट्स को अभी ये चेंज कर रहा है। तो उसके बाद दोबारा फिर से प्रेस करेंगे तो ये अपने दूसरे मोड सिंगल मोड की तरफ चला गया। अभी ये रिदम मोड में चला गया। ऑटोमेटिकली आहिस्ता आहिस्ता ये कलर्स को चेंज करेगा। और फ़िलहाल तो एक ही कलर को चेंज कर रहा है। नेक्स्ट दबाने से ये फिर वही, मतलब ये अब एक ही कलर को जो है वो इस तरह से चेंज करेगा। तो जैसे जैसे आप इसको प्रेस करते जाएंगे ये अपने कलर्स को चेंज करता जाएगा।